फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल सीतू पटेल टिप्स फॉर वुमेन। और फ्रेंड्स, आज मैं बताने जा रही हूँ आपको कुकर खांसी का एक बहुत ही अच्छा प्रयोग आपको बताऊंगी। घर पर ही आप इसका इलाज कर सकते हैं और अजवाइन का मैं बहुत ही अच्छा प्रयोग आपको बताने जा रही हूँ, जिससे आपकी कुकर खांसी है वो पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी और इसमें आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। तो फ्रेंड्स, आपको 15 ग्राम अजवाइन लेनी है। इसमें आपको 5 ग्राम सेंधा नमक पीस कर डालना है। यानी कि 15 ग्राम आप अजवाइन ले लीजिए, 5 ग्राम आपको सेंधा नमक लेना है और 50 ग्राम आपको इसमें शहद मिलाना है। यानी कि तीनों चीज़ों को आपको अच्छी तरीके से मिला लेना है और इसे दिन में 4 बार आपको चाटना है। यानी कि जैसे शहद के साथ कोई भी चीज़ मिलाकर चाटी जाती है, वैसे आप एक चम्मच में इसको खा सकते हैं। तो दिन में 4 बार आपको ये प्रयोग करना है, यानी कि 4 बार आपको खाना है। इससे आपके कुकर खांसी में काफ़ी ज़्यादा लाभ मिलेगा। फ्रेंड्स, ये काफ़ी कारगर नुस्खा है। इसका प्रयोग काफ़ी सदियों से किया जाता रहा है कुकर खांसी के लिए, तो ये अच्छा विकल्प है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि जानकारी आपको पसंद आई होगी। इस तरह की और जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल के आइकन को ऑन कर लें, ताकि जब भी हम इस तरह की वीडियो आपके लिए लेकर आएँ तो वो आप सबसे पहले देख पाएँ। और फ्रेंड्स, अगर ये जानकारी और ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें।